ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یقیناً سب طرح کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود و سلام آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے بھائیوں آج دنیا بھر میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک چیز یہ دکھ رہی ہے الگ الگ مذہب سے بہت سارے لوگ دین اور مذہب سے دور جا رہے ہیں دین داری سے مذہب سے دور جا رہے ہیں ادھارمکتا ایتھیزم یا ایسا کہیں کہ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ناستک قسم کے ہوتے ہیں کوئی بھی دھرم میں مانتے نہیں ہیں مسلمانوں میں بھی الگ الگ فرقوں میں دیکھیں تو آپ یہ دیکھو گے کہ جو چیز بہت بڑھ رہی ہے وہ ہے بے دینی بہت بڑھ رہی ہے اب یہ جو ایک پورا سسٹم بن رہا ہے اب کئی لوگ اپنی زبان سے بولتے ہیں اور کچھ لوگ اپنے عمل سے بولتے ہیں جیسے مثال کے طور پہ ایک شخص ایک مسلمان ہے جو کلمہ پڑھتا ہے اقرار کرتا ہے لیکن نماز پڑھنے نہیں آتا ہے پانچ وقت اذان ہوتی ہے نہیں جواب دیتا ہے نماز اپنا عمل سے جواب دینا نہیں دیتا ہے تو کیا کہہ رہا ہے کہیں پہ کچھ پرابلم ہوتا ہے اکثر کیا ہوتا ہے یہ ایمان کا پرابلم سے عمل کے پرابلم آتے ہیں جو عمل کا پرابلم ہوتا ہے نا وہ ایمان کے پرابلم سے کنیکٹڈ ہوتا ہے اب اگر ہم اسے بولے بھائی نماز پڑھو لیکن اگر دل میں ایمان نہیں ہے نا کہاں سے آئے گی نماز اس کے اندر تو پرابلم دل میں ہوتا ہے ہم آج کے خطبے میں انشاءاللہ وہ مین ٹاپک کے اوپر ہم بات کریں گے میرے بھائیوں جب دنیا بھر میں یہ دیکھتے ہیں اور لوگوں سے چیک کر رہے ہیں بھائی کیوں تم اس طرح کی بات کہتے ہو تو میں آج کے خطبے میں تین وجوہات لینے والا ہوں جو لوگ بتاتے ہیں کیوں دینداری سے دور گئے کیوں دھرم سے دور گئے ان کی بنیادی مجھے تین وجہ ہم آج کے خطبے میں دیکھیں گے اور ہم اپنی بات کہیں گے کئی پوائنٹ کے ذریعے ان کی بات کہیں گے تین پوائنٹ دیکھتے ہیں سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کا یہ کہنا ہے جو دوسرے دھرموں میں ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ بھائی کسی دھرم میں ہم انسان ہیں ایک انسان دوسرے انسان کی پوجا کر رہا ہے ایک انسان دوسرے انسان کی عبادت کر رہا ہے اسے ورشپ کر رہا ہے اسے پریئر کر رہا ہے اب دل میں خیال تو آتا ہے کہ یہ بھی تو انسان ہی ہے میں بھی انسان ہوں اسی طرح کہیں پر کوئی اپنے ہاتھوں سے موتی بنا کر اسی پوجا کر رہا ہے تو کہیں دل میں خیال تو آتا ہے کہ میں نے تو بنایا جیسے ابراہیم علیہ السلام نے سوال پوچھا تھا اتعبدون ما تنحتون کیا تم اس کی عبادت کرتے ہو جسے تم نے خود ہی بنایا ہو تو ایسے سوالات دل میں آتے ہیں اور جب ایسے سوالات دل میں آتے ہیں تو بہت سے لوگ ادھارمی بن جاتے ہیں دین اور دھرم سے دور ہو جاتے ہیں ہم کہتے ہیں دیکھو پرابلم صحیح ہے لیکن آپ نے جو علاج بنایا وہ غلط ہے علاج کیا ہے کہ بھئی آسمان اور زمین تھوڑی خود سے بن گیا کیا یہ سب کچھ خود سے بن گیا نہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پرابلم صحیح ہے لیکن اس کا علاج یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی معبود برا سوا اللہ ہم کہتے ہیں آسمان و زمین کا جو بنانے والا ہے جو تمہارا مالک ہے جو ہمارا مالک ہے سارے انسانوں کا ایک ہی مالک ہے اسی کی عبادت کریں گے مخلوق کی عبادت نہیں کریں گے خالق کی عبادت کریں گے کریٹر کی کریں گے کریشن کی نہیں کریں گے رچنا کار کی کریں گے رچنا کی بھی چیز کی نہیں کریں گے تو ہم کہتے ہیں یہ علاج ہے صحیح آپ غلط تو چھوڑ دو لیکن ٹوٹل کیوں چھوڑ دو آپ یہ بات پر غور کرو تو بہت سے لوگوں کا بنیادی پرابلم یہی ہے کہ وہ دین اور مذہب سے کیوں بدزن ہوتے ہیں دیکھتے ہیں کہ بھائی مذہب کے نام میں کیا کیا چیزیں چلتی ہیں
कैसे लोगों को तकलीफ पहुंचाई जाती है, कैसे प्रॉब्लम होता है। और मालूम है मेरे भाई, इस्लाम वो दीन है जिसकी हर तालीम चैलेंज है। एक एक तालीम सिर्फ रहमत की तालीम, क्योंकि ये तालीम जो आई है वो अर-रहमान की तरफ से आई, अर-रहीम की तरफ से आई। हर आयत की, हर सूरह के शुरू में क्या आता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह तौबा के अलावा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और हमारे नबी कौन है, रहमतुल आलमीन। और आप देखोगे कोई चीज लगती है मुश्किल। अब मिसाल के तौर पर बच्चा पैदा हुआ, अब हम खतना करते हैं, खतना करने में ऐसा लगता है क्या तकलीफ हो रही है कुछ। लेकिन आज साइंस ने साबित किया है, वेस्टर्न कंट्रीज में, मगरबी ममालिक में स्टैंडर्ड प्रोसीजर है हॉस्पिटल का, बच्चा पैदा होता है वो लोग खतना कर देते हैं। क्यों करते हैं? मजहबी वजह से नहीं, क्योंकि साइंटिफिकली साबित हो चुका है कि कितने सारे मेडिकल बेनिफिट होते हैं खतना करने से, कितने सारे किस्म के प्रॉब्लम से, कैंसर से, यहां तक कि वो आदमी नहीं उसकी बीवी को भी कैंसर होता है उसकी वजह से। और इसकी कई सारी सर्वे है कि अलग बात है हमारे कंट्री में एक मजहबी मसला बन गया है, तो कई बार लोग समझने के बावजूद भी, देखने के बावजूद भी नहीं कबूल करते मजहबी वजह से। तो वो बात हम आर्ग्यू नहीं कर रहे हैं, वो उनकी बात है, लेकिन साइंटिफिकली तो साबित है ये बात। उसी तरह हम खिंजीर का गोश्त नहीं खाते, पोर्क है, खिंजीर का गोश्त नहीं खाते, चिकन खाएंगे, मटन खाएंगे, खिंजीर का गोश्त नहीं खाएंगे। क्यों? आज साइंस बताता है, अमेरिका के अंदर आप देखेंगे इंटरनेट पर अगर आप सर्च करें द जेनेसिस डाइट नाम की रिपोर्ट है जो एक अमेरिकन डॉक्टर ने बनाया, उस रिपोर्ट के अंदर उसने 300 बीमारियों की लिस्ट दी है जो खिंजीर का गोश्त खाने से होगी। हम तो 1400 साल से नहीं खाते अल्हम्दुलिल्लाह, हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, कुरान में आयत आ गई, हमने नहीं खाया। इस्लाम की हर तालीम रहमत की तालीम, हर तालीम। कई बार कोई चीज ऐसी लगती है, क्योंकि मीडिया वाले बहुत सारी बदगुमानियां फैलाते हैं, लेकिन अगर कोई पूरी मालूम हासिल करे, फुल पिक्चर देखे, तो कोई बात नहीं, कोई गलत बात नहीं। ये दीन रहमत वाला दीन है, इंसानों के भलाई वाला दीन। और पैगाम क्या है, देखो पैगाम से भी मालूम पड़ता है कि ये पैगंबर जो आए प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन पर कोई ईमान नहीं लाया है आज तक, तो हम कहते हैं उनके पैगाम को तो देखो। उन्होंने ये नहीं कहा मेरी पूजा करो, मेरी इबादत करो, उन्होंने तो कहा कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो। एक बार जब लोगों ने सूरज ग्रहण हो रहा था और कहा यह सूरज ग्रहण का तो प्रतिशत नहीं मौत इब्राहिम, इब्राहिम जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का छोटा बेटा था उसका इंतकाल हुआ उसी दिन सूरज ग्रहण हुआ, सही बुखारी में हदीस है। लोग कहने लगे सूरज ग्रहण इब्राहिम की मौत की वजह से हो रहा। अब अगर कोई झूठा आदमी होता, फेक आदमी होता, तो ऐसे मौके को थोड़ी छोड़ता। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग्रहण के वक्त पर ही लोगों को जमा किया और कहा इन शम्स वल कमर ला यंतसिफानि लिमौति अहदिन वला लिहयातिह, ये सूरज और चांद ग्रहण नहीं करते किसी की मौत की वजह से, ना किसी की जिंदगी की वजह से, किसी के जीने मरने की वजह से सूरज ग्रहण नहीं होता है। जब सूरज ग्रहण होते देखो नमाज पढ़ो और दुआ करो, ये सच्चे इंसान की निशानी है। मुस्नद अहमद में सही तरह से हदीस मिलती है कि एक शख्स ने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माशाअल्लाह हुवा मा शी, जो अल्लाह चाहता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो आप चाहते हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना कहा अजअलतनी वल्लाह, क्या तुमने मुझे और अल्लाह को बराबर बनाया, वल बल माशाअल्लाह वहदा, नहीं ये कहो जो अल्लाह अकेला चाहता है, सच्चे इंसान की निशानी। और क्या पैगाम दिया, यही पैगाम दिया ना कि सारे इंसान चाहे जहां कहीं जिस रंग के है, कलर के है, जाति बिरादरी कंट्री मुल्क, सबका मालिक एक, हम सबका मालिक एक, हम सबको उसी की इबादत करनी चाहिए। बनाने वाला वही है, चलाने वाला वही है, जिंदगी मौत देने वाला वही है, बीमारी शिफा देने वाला वही है, रिस्क औलाद देने वाला वही है, सब कुछ उसी के हाथ में है। इबादत किसकी होनी चाहिए, उसी की होनी चाहिए। देखो याद रखो सच्ची बात होती है ना सीधी सिंपल होती है, सीधी सीधी दिल तक पहुंचती, गलत बात होती है ना घुमा फिरा के आदमी कंफ्यूज हो जाता है, वो मान लेता है। सच्ची बात हम कह रहे हैं, नहीं कह रहे हैं कि हमारा अलग भगवान है, हम मुसलमानों का अलग मालिक है, तुम हमारे भगवान की पूजा करो। हम कहते हैं सारे इंसान का एक ही मालिक है, हम अरेबिक में उसे अल्लाह होते हैं, लेकिन जो तुम्हारा मालिक हो मेरा मालिक एक ही है, तुम मुंबा का अलग कहते हो, गॉड अलमाइटी बोलते हो, वो मालिक लेकिन परफेक्ट है, उसके अंदर कोई कमी नहीं है। तो हम क्या देखते हैं, इस्लाम ने जो पैगाम दिया वो पैगाम से भी मालूम पड़ता है वाज़ह तौर पर कि क्या पैगाम। तो ये एक बात होगी। दूसरी वजह हम देखते हैं कि लोग दीन धर्म से दूर होते हैं, उसकी दूसरी वजह से भी क्या होता है, बहुत से लोग बोलते हैं, वो बोलते हैं कि देखो मेरे बेटे का इंतकाल हो गया, मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया, मेरी बीवी का इंतकाल हुआ, मेरे तिजारत में नुकसान हो गया, मुझे बीमारी हो गई, फला फला तकलीफ आई। कोई भी तकलीफ की मिसाल देकर कहते हैं कि ऊपर वाला मेरे साथ अच्छा नहीं कर रहा है, इसीलिए मैंने उस पर ईमान छोड़ दिया, ऐसा बोलते हैं कुछ लोग। कुछ लोग बोलते हैं, कुछ लोग दिल में रखते हैं, क्या बोलते हैं,
कि ऊपर वाला मेरे साथ अच्छा नहीं कर रहा है, उसने मेरे साथ ऐसा ऐसा किया, इसलिए मैं अभी उसने ईमान छोड़ दिया, मैं ईमान नहीं रखता। ओके, हम ये कहते हैं जरा सुनो, अच्छा क्या है बुरा क्या है वो कौन बताएगा? हम हमारी अकल कैसी है ना, एक दिन जॉब गया, इंसान बोलता है मेरा बहुत बुरा हो गया, जॉब छूट गया, दूसरे दिन उससे अच्छा जॉब मिल गया तो बोलते अभी तो बहुत अच्छा हुआ पिछला जॉब छूटा था। एक दिन तो बोल रहे थे कब बहुत बुरा हुआ, अगले दिन बोल रहे हैं बहुत अच्छा हुआ। हम हैं, हमारी अकल इतनी है। कोई चीज जिंदगी में एक वक्त होता है, आप खुद याद करो, आपको भी जिंदगी में कभी ऐसा हुआ होगा, कोई चीज कभी हुई बहुत बुरी लगी लेकिन बाद में जाके ऐसा लगा अच्छा हुआ। तो कौन सस्ता करेगा, ऊपर वाला जो किया वो बुरा किया अच्छा किया? हम देखते हैं कि वो आसमान और जमीन जो उसने सब कुछ बनाया परफेक्ट बनाया, उसमें कोई कमी नहीं है। तो जब वो परफेक्ट है, उसके सब काम परफेक्ट है, और अल्लाह के नामों में से एक नाम है अलबर। अलबर का मतलब क्या है? अच्छा करने वाला। अलबर का मतलब है अच्छा करने वाला। वो अल्लाह बुरा करता ही नहीं किसी का, हम अपना बुरा करते हैं, वो हमारा बुरा नहीं करता। तो ये बात को समझना है कि जो अल्लाह करता है वो अच्छा नहीं है। और सही वो मुस्लिम में हदीस से प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजब अल-अम्र अल-मोमिन, मोमिन का मामला कितना अजीब है, इन्ना अमरहु कुल्लुहु खैर, हर हाल में सिर्फ खैर ही होता है उसके साथ। याद रखो मेरे भाइयों इस हदीस को, सब लोग जो सुन रहे हैं इस हदीस को दिल में बिठाओ, अपना ईमान का ईमान बनाओ, मतलब अपनी सोच बनाओ इस हदीस को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्ना अमरहु कुल्लुहु खैर, हर हाल में मोमिन के साथ सिर्फ अच्छा होता है, बुरा होता ही नहीं है। इन असाबतुन सर्रा, खुशी आती है, शक्कर पकाना खाए तो खुशी आती है, शुक्र करता है अच्छा होता है उसके लिए। दुनिया के लोगों के पास जब खुशी आती है ना, दुरूद करते हैं, घमंड करते हैं, अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं। मोमिन क्या करता है? अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तेरा है, शक्कर पकाना खाए तो शुक्र करता है अच्छा होता है उसके लिए। वही नसाबतु दर्रा, अगर परेशानी आती है, सब्र पकाना खैर लहु, सब्र करता है वो भी अच्छा होता है उसके लिए। अब देखो क्या होता है, आदमी का एक्सीडेंट हुआ, जो सवाल थे ना, बच्चे का इंतकाल हुआ, रिश्तेदार का इंतकाल हुआ, बीमारी आ गई, कोई भी तकलीफ आई, लोग आके क्या बोलते हैं, कितना बुरा हुआ उसके साथ, कितना बुरा हुआ, एक्सीडेंट हो गया, कितना बुरा हुआ, कितनी नजर है तुम्हारी बताओ, कितनी नजर है हमारी, नजर सिर्फ इस दुनिया पे है ना, ज्यादा से ज्यादा अभी देख रहे हैं दुनिया की जिंदगी देख रहे हैं, लेकिन ये दुनिया की जिंदगी बहुत थोड़ी है। जिसने हमें पहली बार बनाया उस दिन बनाया, जो किए उसका रिजल्ट आने वाला है, परीक्षा है, परिणाम आने वाला है, रिजल्ट आएगा कयामत के दिन, और जो रिजल्ट होगा वो पहला दिन ही कयामत के दिन 50,000 साल के बराबर दिन, उसके आगे हमेशा हमेशा की जिंदगी, करोड़ों करोड़ों अरबों खरबों साल की जिंदगी है। और वो जिंदगी खुशी वाली भी हो सकती है, बहुत गमगीन हो सकती है, असल खुशी भी मिल सकती है और परेशानी की इंतहाई गम मिल सकता है, रिजल्ट होगा वो। अब एक इंसान है, जरा सोचो, उसके पास नेकियां कम है, और कयामत के दिन तराजू के सामने हम में से एक एक अपने तराजू के सामने खड़े होने वाले, चाहे मानो या ना मानो, तराजू के सामने खड़े होना है, एक तरफ सारी नेकियां जाएगी, जरा बराबर भी खैर किया वो देख लेगा क्या किया मैंने, वो जरा बराबर भी शर किया देखेगा, एक तरफ सारी नेकियां एक तरफ सारे गुनाह। अब सोचो एक आदमी है जिसके पास नेकी कम है गुनाह ज्यादा है, अब कोई पहचान तो काम नहीं आएगी, कोई दोस्त तो देने वाला नहीं है, कोई रिश्तेदार काम नहीं आने वाला है, अब क्या होगा, एक ही जगह है जहन्नम जाना पड़ेगा तुम्हें। लेकिन अब सोचो वापस आओ दुनिया में, ये होने वाला था उसके साथ, दुनिया में है वो, मरा नहीं, उसका एक्सीडेंट हो गया, फ्रैक्चर हो गया, तकलीफ बहुत हुई, बहुत परेशानी हुई, दर्द हुआ, लेकिन उसने ईमान नहीं छोड़ा, अल्लाह पे भरोसा नहीं छोड़ा, सब्र किया, सब्र करने से गुनाह माफ होते हैं, सब्र करने से नेकियां मिलती हैं। अब क्या हुआ, उसके गुनाह का जो पलड़ा भारी था वो हल्का हो गया एक्सीडेंट की वजह से, और नेकियां जो कम थी वो ज्यादा हो गई एक्सीडेंट की वजह से, और अब अगर मरेगा तो जन्नत जाने वाला है, करोड़ों साल की खुशी मिलने वाली है उसे। अब लोग आके बोल रहे हैं कितना बुरा हुआ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं बोलते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बीमार के पास जाते थे, इयादत करते थे, तो क्या बोलते थे, ला बासा तहूरन इंशाल्लाह, कोई फिक्र की बात नहीं, गुनाह माफ ही होंगे इंशाल्लाह,
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं बोलते थे बुरा हो गया भाई सब्र की तरफ बताओ आपको तो सब्र करना होता है, सब्र की तलकीन करना होता है, ना कि एक आदमी को सब्र से दूर कर दो जाके मायूसी वाली बातें बोलो, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे लादा कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई टेंशन नहीं, गुनाह माफ हो गए इंशाल्लाह, और दुआ करते थे कि अल्लाह इसे शिफा दे। तो मेरे भाइयों परेशानी में हम जो अपने आप को बुरा समझते हैं ना कि परेशानी बुरी है, वो परेशानी हकीकत में अल्लाह जानता है कि अल्लाह ताला पर ईमान है हमारा, और जो चीज होती है मोमिन के साथ सिर्फ अच्छी होगी, जो चीज होती है अच्छी होगी। अब मिसाल के तौर पे किसी की मौत हो गई, मरना तो है ही ना, हो सकता है वो इंसान अगर जिंदा रहता बूढ़ा होकर तड़प तड़प के परेशान होकर परेशान करके मरता, अब उसके इंतकाल पर तुम ये क्यों कह रहे हो कि मर गया, अरे जो हुआ अच्छा हुआ, हमारा फैसला नहीं अल्लाह के फैसले पे भरोसा है। तो ये क्या है, ये हो गया दूसरे सवाल का जवाब। पहला सवाल क्या था, उन्हें कुछ दीन में मजहब में अल्लाह में गॉड में जो वो सुना है उसमें गलती दिखती है इसलिए ईमान से दूर होते हैं। दूसरी वजह कि अल्लाह के तालुक से कोई शिकायत होगी। देखो क्या होता है, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है, कई लोगों को सिर्फ खुद का ही नजरिया दिखता है, लेकिन ये चीज को वो बड़े नजरिए से देखो, अल्लाह जो जानता है वो अल्लाह का इल्म है, परफेक्ट है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर हम अभी कुछ बातें लोगों के सामने रख रहे हैं, जो लोग ये चीज से दूर जिंदगी गुजारते हैं वो सारे भाइयों के लिए, हो सकता है कोई जुमा में हाजिर हुआ है, हो सकता है कि कोई शख्स है जो आधा आधा है, आधा यहां आधा वहां है, तो मैं दलील रखना चाहता हूं और हमारे कई लोगों तक हमें दलील पहुंचानी है। पहली दलील किस चीज की दलील, कि अल्लाह से दूर क्यों गुजार रहे हो जिंदगी, क्यों अल्लाह से दूर रह रहे हो, ईमान ले आओ, दुनिया में भी कामयाबी आखिरत में भी कामयाबी, दुनिया में भी सुकून है आखिरत में भी कामयाबी, तो हम दावत दे दें। सबसे पहली दलील ये दलील है, अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह तूर में हम खुलिको मिन गैर शैई, क्या तुम बगैर किसी चीज के बन गए, क्या तुम बगैर किसी चीज के बन गए, अम हुमुल खालिकून, या तुमने खुद अपने आप को बनाया, क्या तुमने अपने आप को बनाया, अम खुलिको मिन गैर शैई अम हुमुल खालिकून अम खलक السماوات والارض بل لا يوقنون, क्या तुमने आसमान और जमीन को बनाया, नहीं तुम्हारे पास कोई यकीन नहीं, मतलब अब कोई चीज है या तो इसने खुद अपने आप को बनाया या तो ये कोई चीज के बगैर खुद से बन गई, या तो किसी बनी हुई चीज ने बनाया, हाँ या तो किसी का बनाने वाला उसका वो है जिसकी कोई शुरुआत नहीं। तो हम अपने आप की तरफ देखते हैं, अपने आप की तरफ देखते हैं कि भाई एक इंसान जिंदा तो है, कैसे बने थे, कहां से आया, बगैर किसी चीज के खुद से आ गए, खुद से बन गए। क्या है, आपने सुना होगा कि कुछ इस तरह के हाथ की कलाकार वाले लोग होते हैं जो टोपी में से कुछ निकाल दिए, खरगोश निकाले, हाँ हैट में से खरगोश निकाला, इस्लाम के अंदर उस ताल्लुक से क्या बात है वो अलग बात। अब आप सोचो कि ना कोई करने वाला ना कोई टोपी, खुद से कोई चीज कहीं से भी निकल जाएगी, क्या बात है भाई। सोचो आपने यहां देखा कि पंखा लगाया, किसी ने लगाया तो लगा, आपने देखा कि ये पिंक कलर का यहाँ ये पेंट है, किसी ने किया तो हुआ, ये तो हम सब देख सकते हैं। कोई बिल्डिंग हम देखते हैं तो क्या सोचते हैं, ये बिल्डिंग को किसी ने तो बनाया तो बनी, कोई ऐसा तो नहीं सोच रहा है कि खुद का खुद ऐसा हो गया कि बहुत सारी ईंटें उड़ उड़ के आने लगी, उस तरह से गिरने लगी, गिर गिर के सीमेंट भी गिर गया, ऊपर से प्लास्टर भी उस तरह से आके लग गया, इलेक्ट्रिक वायरिंग भी लग गई, प्लम्बिंग भी हो गई, सब कुछ स्लैब लग गई, खुद से हो गया, ऐसा कोई माने तो हम कहेंगे क्या तुम उसको चकल नहीं है, क्या तुम सोचते नहीं हो। मेरे भाइयों जरा सोचो इतना बड़ी कायनात कैसे बनी, इतना बड़ा यूनिवर्स। देखो आपको मैं मिसाल देता हूं, अभी थोड़े दिन पहले की बात है, तूफान आ रहा था, आपने सुना होगा वायु तूफान वायु, थोड़े दिन पहले की बात है, गुजरात के अंदर तकरीबन 1.5 लाख लोगों को शिफ्ट किया गया, इसलिए शिफ्ट किया गया था कि भाई तूफान में इस तरह से साइक्लोन के अंदर वो लोग मुतासर हो सकते थे। और जब ऐसे तूफान आते हैं सब चीज तहस नहस होती है, साबित क्या होता है, साबित ये होता है हमारे कंट्रोल में नहीं कुछ, वो तूफान आ रहा था, हम बच के भागने की कोशिश कर सकते हैं, आते आते चेंज हो गया, वो भी अल्लाह की मर्जी। तो हम ये पूछते हैं कि भाई तूफान आ रहा था किस वजह से आ रहा था, तो कहते हैं ये देखो ये आता है मौसम के ऐसे ऐसे वजूहात की वजह से तूफान शुरू होता है। हम कहते हैं जिस वजह से एक तूफान आया उसी वजह से सैकड़ों तूफान नहीं आ सकते, रोज रोज तूफान नहीं आ सकते क्या,
आ सकते हैं, सैकड़ों तूफान आ सकते हैं, उसी वजह से नहीं आ रहे। क्यों नहीं आ रहे? क्योंकि कोई है जिसने वो सारे तूफानों को रोका हुआ। जलजला, जलजला आता है क्या एहसास दिलाने के लिए? क्या जिस वजह से जलजले आते हैं उस वजह से क्या लाखों जलजले नहीं आ सकते हैं? रोज रोज जलजले नहीं आ सकते? आ सकते हैं। लेकिन कोई है जिसने रोका हुआ है वो सारे जलजले। अच्छा आप बताओ, जमीन जो हमारी जहां पर है, ये जमीन अगर थोड़ा सूरज के करीब होती तो इतनी गर्म हो जाती कि हम जी नहीं सकते, और अगर दूर होती तो इतनी ठंडी होती कि जी नहीं सकते। जो सूरज है उसके गोल गोल कई सैयारे गर्दिश कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर मर्क्यूरी नाम का प्लैनेट है, वहां कोई जीवित प्राणी नहीं रह सकता, कोई लिविंग लाइफ वहां नहीं रह सकती। क्यों क्यों नहीं रह सकती? इतनी गर्मी है वहां पर, वो सूरज के बहुत करीब। और प्लूटो नाम का प्लैनेट है, वो इतना दूर है, पूरा फ्रोजन प्लैनेट है, वहां कोई नहीं रह सकता। इतनी ठंडी है कि वहां कोई नहीं रह सकता। हमारी जमीन बिल्कुल सही जगह पर है। अच्छा सोचो मेरे भाइयों, कई एहसान है अल्लाह के, लोग देखते हैं लेकिन सोचते नहीं। पानी की एक बाल्टी ले आना है, कितना वजन होगा? जो लोगों के घरों में पानी का सप्लाई नहीं है और पानी ला करा के यूज करना होता है, उनको मालूम है। अब ये बादल जो ऊपर उड़ रहे हैं हमारे, इसमें कितना पानी है और पानी का वजन कितना है और बादल का वजन कितना है? और बादलों में टन के टन पानी है, टन के टन, और उड़ रहे हैं। ऐसा नहीं कि जमीन पे से चल रहे हैं, उड़ रहे हैं ताकि पानी महफूज रहे, पानी महफूज रहे। जरा सोचो मेरे भाइयों, ये जो पानी ऊपर बादलों में है और जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, ये पूरा सिस्टम है पानी को ले आने का, कितना आला निजाम। अल्लाह ताला ने कहा सहाबुन थिकालुन, बादल जो भारी। और ये बादल बनते कैसे हैं, बरसते कैसे, उसकी पूरी वाटर साइकिल कुरान के अंदर आयतों में, अलग अलग आयतों में दी हुई। तो हम कहते हैं सर सोचो ना सही, ये क्या सिस्टम अल्लाह ने बनाया। आपको पता है जमीन पर अक्सर पानी है और जमीन कम है, और जो पानी है अक्सर वो कौन सा पानी है? खारा पानी। वो खारे पानी में से जो भाप बन के पानी ऊपर जाता है, वो बारिश बन के नीचे आता है, तब मीठा पानी होता है, वो खारा नहीं होता है। और हमें मीठा पानी चाहिए पीने के लिए, हमारे पौधों को मीठा पानी चाहिए, हमारे जानवरों को मीठा पानी चाहिए। अगर मीठा पानी नहीं बरसता, खारा पानी बरसता, तो हम सब जिंदा नहीं रह सकते थे। और आपको पता है कि जमीन पर 97% पानी, 97% पानी खारा है, और जो 3% पानी है वो मीठा है, वो हमारे काम के लिए अल्लाह ने इंतजाम किया बारिश। ये बारिश का पानी जो बरसता है, अगर जमीन के अंदर जाके, जमीन के अंदर जाके खत्म हो जाता तो हम लोग फिर से जिंदा नहीं रह सकते। तो अल्लाह ताला ने निजाम रखा है कि कैसे वो पानी जाके थमता है नीचे, कैसे वो पानी जाता है जमीन के अंदर, जो अंडरग्राउंड वाटर टेबल रखा है जहां पानी जाके रुकता है, और हम कुएं के जरिए, ट्यूबवेल के जरिए वो पानी को लेते हैं। और वो 97% पानी जो खा रहा है, वो खारा होना भी जरूरी था। क्यों? अगर वो खारा नहीं होता तो सड़ जाता, वो नमक की वजह से, वो खारा होने की वजह से वो महफूज रहता है पानी, सड़ता नहीं, खराब नहीं हो जाता। और अगर ऐसा होता कि भाप के जरिए जितना पानी है सब उड़ के खत्म हो जाता तो क्या होता? नहीं, अल्लाह ताला ने तकफर महफूज कुरान में आता है, ये आसमान को एक महफूज रखने वाला एक बनाया ना, ये आसमान की वजह से वो पानी की भाप बन के बाहर नहीं निकल जाता। जितना पानी भाप बन के ऊपर जाता है उतना पानी बारिश बन के नीचे आता है। अल्लाह ताला ने कैसे सिस्टम रखा? क्यों सोचते नहीं इंसान की पूरा सिस्टम कैसे बना, कैसे बना? अच्छा आपको पता है मीटियर, जिसे टूटा सितारा भी बोलते हैं, मीटियर, कॉमेट, जो आग का गोला होता है, जिसे उर्दू में टूटा सितारा भी बोलते हैं, बाहर स्पेस में देखते हैं मीटियर की बारिश होती है, मीटियर की बारिश होती है, इतने ज्यादा मीटियर होते हैं। लेकिन हम कैसे महफूज हैं? कोई सोचता क्यों नहीं? हम लोग जमीन पर रहते, कभी देखा आपने कि मीटियर आग का गोला के गिर गया, यहां के गिरा, वहां के गिरा? नहीं गिरा, हम महफूज जी रहे हैं। सोचते क्यों नहीं? उसकी वजह है, हमारे बाजू में, जमीन के बाजू में जुपिटर नाम का बहुत बड़ा प्लैनेट है। जो जुपिटर नाम का प्लैनेट है, इतना बड़ा है जमीन से बड़ा कि 1300 जमीन जुपिटर के अंदर फिट हो सकती है। हमारी जमीन का जितना वॉल्यूम है, ऐसी 1300 जमीन जुपिटर प्लैनेट में फिट हो सकती है। जुपिटर इतना बड़ा और पावरफुल प्लैनेट है, पावरफुल होने की वजह से उसका ग्रेविटेशनल पुल भी स्ट्रॉन्ग है। जैसे छोटे बच्चे के हाथ में जितनी ताकत होगी और बड़े आदमी के हाथ में ताकत होगी, दोनों की ताकत में फर्क होता है। तो जमीन तो बहुत छोटा सा बच्चा है,
जुपिटर के सामने, जमीन में आप अगर कोई चीज को छोड़ो तो वो खिंची खिंची जमीन की तरफ जाती है ना, जिस तरह से उसे ग्रेविटेशनल पुल कहते हैं। ये पुल जुपिटर का जमीन से 1300 गुना पावर है। इसी वजह से सारे कॉमेट्स को, सारे मीटियर्स को, जो टूटे सितारे जितने हैं उसको खींचने का काम जुपिटर करता है। वो जुपिटर पे जा जाके बहुत सारे लगते हैं, वहां बारिश होती है और हम बाजू में महसूस रहते हैं। अब ये सारे सिस्टम जो मैं बता रहा हूँ थोड़ी सी झलक है बस। हम ये कहते हैं कि कायनात क्या तुमसे बन गए, खुद से बन गए? तो आज वो लोगों ने एक चीज निकाला, क्या बोले हैं? मैं दो चीजों की बता रहा हूँ आज के इस खुदे में। एक चीज वो ये कहते हैं कि अभी साइंस ने बता दिया। क्या बताया? बोले दुनिया कैसे बनी, हमारे पास जवाब है। क्या जवाब है? सुनिए जवाब। वो कहते हैं कि हमें पता चला कि ये जो जमीन है, ये जो चांद है, ये जो सितारे हैं, ये सारी जितनी भी है, ये सब के सब एक जमाना था जब सब मिले हुए थे, सब के सब मिले हुए थे और फिर एक धमाका हुआ था। वो धमाके से बना, बिग बैंग कहते हैं उसे। तो हम कहते हैं ठीक है, पता कैसे चला तुम्हें ये बिग बैंग के बारे में पता कैसे चला? तो कहते हैं बिग बैंग की बहुत सारे दलायल है, बहुत सारे प्रूफ है। क्या प्रूफ है? सुनो, प्रूफ में से एक प्रूफ ये है, कहते हैं कि हम देख रहे हैं यूनिवर्स को, तो देख रहे हैं कि फैलता जा रहा है पूरा यूनिवर्स, जैसे बलून को फुगाओ, बलून कैसे बड़ा होते जाता है, फैलता जाता है। बोले ये फैलता जा रहा है, फैलता जा रहा है। उसे अगर रिवर्स मोशन में प्ले करेंगे तो करीब आएगा, करीब आएगा। और उससे हमने ये बात समझ ली कि ये करीब करीब करीब, अगर उसे पूरा रिवर्स में प्ले कर दे तो यानी सब चीज मिली हुई थी, फिर एक धमाका हुआ था जिसे बिग बैंग कह रहे हैं और उसकी वजह से ये फैल रहा है। हम कहते तुम्हें पता चला ये? तो इसी पिछले 50 सालों में पता चला है। 1973 में नोबेल प्राइज मिला था दो फ्रेंच साइंटिस्ट को इसी डिस्कवरी के लिए। तो हम कहते हैं जरा बताओ क्या ये हो सकता है कि 1400 साल पहले किसी को पता है? वो कहते हैं नामुमकिन है, 1400 साल पहले कैसे बता सकता है? अब मैं कुरान की आयत पढ़ता हूं, सुनिए। सूरह अल-अंबिया सूरह 21 आयत नंबर 30 अल्लाह ताला ने फरमाया अवलम यरा लदीना कफरू, क्या वो लोग जो कुफ्र करते हैं, इनकार करते हैं, क्या वो लोग ये देखते नहीं? क्या वो लोग जो ईमान नहीं है जिनके पास, इनकार है जिनके पास, वो लोग ये नहीं देखते? अन्न समावाती वलर कानता रतकन फफतकना हुमा, कि आसमान और जमीन दोनों रतकन, अरबिक में रतकन का मतलब है, रतका का मतलब है सिलाई की हुए, गुले मिले हुए थे, दोनों मिले हुए थे आसमान और जमीन। फफतकना हुमा, फतका का मतलब है फाड़ना, हमने उनको फोर्स से अलग किया। अल्लाह ताला ने क्या बताया? ये आसमान ये जमीन सब मिले हुए थे और फिर दोनों फोर्स के साथ अलग किए हुए हैं। ये बात का पता चली पावरफुल टेलीस्कोप से देख देख कर उन्हें अंदाजा हुआ कुरान में 1400 साल पहले से। लेकिन हम कहते हैं यहां तो हम आपकी बात से सहमत है कि धमाका हुआ था, बिग बैंग हुआ था और उसके जरिए ये पूरी कायनात बनी। लेकिन हम कहते हैं ये बात से हम सहमत नहीं है कि धमाके से खुद ब खुद बन गए। धमाका हुआ, धमाके से खुद ब खुद बन गई, ये बात आपकी गलत है। ये बात सही है, बिग बैंग कुरान में 1400 साल पहले से दिया है और कुरान में आप देखेंगे अल्लाह ताला फरमाया इन्ना लमूतिउन सूरह ज़ारियात में सूरह 51 आयत नंबर 47 कि हम इस कायनात को फैला रहे हैं, वसी कर रहे हैं। ये कायनात वसी होती जा रही है, फैलती जा रही है। तो जो बात तो देख रहे हैं ना कि फैलती जा रही है, बलून जैसा फूटता है, बलून बड़ा फैलता जाता है, ये बात भी कुरान में दी हुई है। लेकिन ये बात से हम सहमत नहीं है कि धमाके से खुद से बन गया। इसके जवाब के लिए मैं आपको दो मिसालें दूं। एक मिसाल सोचो, एक ऐसी जगह है जहां पुरानी गाड़ियां, कंप्यूटर, फ्रिज, मशीनें सब भरी पड़ी है, सब मशीनें भरी पड़ी है, वहां अगर धमाका हो जाए तो धमाके के बाद क्या मिलेगा वहां? हम अगर जाके देखें धमाके के बाद तो क्या दिखेगा? क्या ऐसा मुमकिन है कि धमाके से नई गाड़ी बन के निकल के आई या धमाके से नया फ्रिज निकल के आ गया है? ऐसा तो होगा ही नहीं, होगा ही नहीं। धमाके से सब चीज तहस नहस, टूटी फूटी, खराब हो जाएगी। धमाके से ये सिस्टमेटिक चीज तो नहीं बनती है ना। तो समझने वालों के लिए इशारा है, क्या इशारा है? कि आसमान जमीन जो बिग बैंग हुआ उससे ये परफेक्ट सिस्टम कैसे बना? ये परफेक्ट सिस्टम जो बना, अगर आप बोलते हो धमाके से बना, तो कितने भी धमाके कर लो आपको गाड़ी नहीं निकलने वाली।
लाखों धमाके कर लो भाई गाड़ी निकलेगी निकलेगी, कोई तरह गाड़ी नहीं निकलेगी, क्योंकि धमाके से सब चीज तहस नहस होती है, ऐसे आके सिस्टमेटिक नहीं फिट होती है। ये बात तो कोई बच्चा भी समझ सकता है, फिर क्यों नहीं समझते हैं लोग? उसकी वजह है, मैं लास्ट में बताऊंगा वो वजह, जो मैंने कहा ना तीन वजह है, दो वजह मैं बता सकता, तीसरी वजह में जवाब आ। दूसरी मिसाल दे रहा हूं, सोचो अगर कोई जगह पे पेंट के डब्बे रखे हुए, पेंट के डब्बे है कागज रखे हुए, वहां पे अगर धमाका हो तो पेंट पूरा हर तरफ उड़ेगा, क्या ऐसा होगा कि धमाके के बाद हम जाके देखे तो वहां एक नई किताब छप गई, वो जो पेंट उड़ा ना तो ऐसे अंदाज में उड़ा के उड़ करके जाके एक नई किताब एनसाइक्लोपीडिया छप गई, ऐसा मुमकिन है? धमाके से कितने भी धमाके कर लो किताब छपी हुई नहीं निकलने वाली, क्योंकि पेंट जो उड़ता है तहस नहस जो होता है यहां वहां, उससे कोई सिस्टमेटिक चीज नहीं बनती है। तो ये तो आसान मिसाल है, फिर ये लोग कहां उनकी अकल बंद हो जाती है, मुझे समझ में नहीं आता है रियली। जब जितना इस मौसम पे देख रहा हूं ये लोगों के लिए, ताकि हो सकता है उनकी हिदायत का कोई चीज हमारे पास सामने रखे, लेकिन ये समझ में नहीं आती कि कहां अकल बंद हो जाती है, क्या खुद से बन गया? अच्छा तो वो लोगों ने क्या अभी नई चीज निकाला, बोलते हैं देखो जो हमारी ये कायनात है ना, हम कहते हैं ठीक है आई कहां से, ये कायनात आई कहां से, तो उसका कोई जवाब नहीं। हम कहते हैं क्या कुछ नहीं था उसमें से आ गई, वो कहते नहीं इससे पहले की और कायनात थी उसमें से आई, और कहते फिर वो कायनात कहां से, वो उससे पहले की कायनात से आए तो वो कहां से आए, तो फिर तो आपको कहीं ना कहीं मानना पड़ेगा कि कोई बनाने वाला है जिसने बनाया। तो मेरे भाइयों ये सब सवाल है, आपको पता होगा आज स्कूल के टेक्स्ट बुक में क्या पढ़ाया जाता है मालूम, बंदरों के बारे में, कि इंसान बनाया है बंदरों से, एप से बन के आया। चार्ल्स डार्विन ने थियोरी रखी, क्या थियोरी है जरा मुख्तसर मैं बताता हूँ, मैं खत्म करने के करीब आ रहा हूँ। क्या थियोरी है? बोले कि इंसान जो है ना बंदरों की पीढ़ी से एवोल्यूशन, वहां से होते होते नस्ल चेंज होती गई और बनते बनते इंसान बने, और क्या है उसके वहां से उसकी थियोरी सुनी। उसकी थियोरी है कि सबसे पहले एक सिंगल सेल थी, वहां से वो सिंगल सेल से मच्छी बनी, मच्छी से जो एम्फीबियंस हैं वो बने, जैसे क्रोकोडाइल वगैरह हाँ टॉर्टोइस, फिर वहां से परिंदे वो बने, फिर कुछ कुछ बन गए जानवर, फिर जानवर में से बंदर, बंदर में से इंसान, ऐसा बनते बनते इंसान आए, और सब के सब बोलते वो सेल से आए। हम कहते हैं वो पहले बताओ वो सेल कहां से है, अगर तुम कहते सेल से आया वो सेल पहली सेल कहां से आई, आपको पता है? ऐसे मक्खी हमने देखा, मच्छर देखा, चूटी देखा, छोटी सी वायरस भी होती है, और एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म भी होता है ना। आज साइंटिस्ट ने सालों साल से कोशिश की कि चीजों से मादे से कोई जिंदा चीज को बनाए, मादे से बनाए। पहले क्या मानते थे कि जैसे गोश्त में गोश्त पुराना हो जाता है तो सड़ने के बाद उसके अंदर कीड़े आ जाते, बोलते देखो मादे में से जानवर जिंदा निकलती, जिंदगी चीज निकलती खुद से। लेकिन बाद में उनको जाके पता चला कि नहीं, मक्खी जो जाती है वो मक्खी के ऊपर जो उसके उसके वो होते हैं जब वो उसके एग्स होते हैं, वो एग्स के जरिए वो जाकर बनता है, खुद से नहीं बनता है, वो जो कीड़े आते खुद से नहीं आते। कोई चीज में से आप जिंदगी नहीं बना सकते, इतनी कोशिश किया उन्होंने कि आज वो छोड़ चुके हैं कोशिश के, बन नहीं सकते, वो सिंगल सेल वाला क्रीचर भी बना नहीं सकते। तो अल्लाह ताला ने कलाम में कहा कि एक मक्खी बना सकते हो, वो जिनसे जिनकी जिन्हें उभारते जाके लाओ वो मक्खी भी नहीं बना सकते, और अगर मक्खी उनके पास से कुछ लेकर चली जाए तो वापस भी नहीं ला सकते। जो सूरह हज किया है तो जो अल्लाह ने मिसाल में कहा तो मक्खी भी नहीं बना सकते, नहीं बना सकते मक्खी तो नहीं बना सकते, उससे छोटी चीज भी नहीं बना सकते। तो मेरे भाइयों हम क्या देख रहे हैं, ये जो बंदर वाली पूरी थियोरी है कि बंदर बने, इसके अंदर कई साइंटिस्ट ने कई सारे हैं जो इसका जवाब देते हैं। वो कहते हैं ठीक है तुम कह रहे हो कि मच्छी से एम्फीबियंस बने, एम्फीबियंस से बर्ड बने, तो इसके दरमियान की कोई स्पीशीज भी बताओ, और ये कैसे तुम मान लो, जैसे अगर आप वो बंदरों को देखोगे पूरी जो बंदरों की लाइन बताई जाती है ना, वो बंदरों में आपको ताज्जुब होगा अल्लाह पर ये चीज देखकर कैसे लोग आके मन करते हैं। जो लास्ट के सारे होते हैं वो इंसान में काला इंसान होता है ब्लैक, और फिर होते होते लास्ट में गोरा इंसान बताया गया। डार्विन थ्योरी में ये बात बताई गई कि व्हाइट बाकी सबसे सुपीरियर है, वो एवोल्यूशन में लास्ट लेवल पे बन गया है हाँ, और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो सबसे फिटेस्ट है वो रहेगा, बाकी बाकी सबको खत्म होना है। तो यहां क्या है,
बंदरों की सीरीज के बाद इंसानों की सीरीज में सबसे पहले वो काला आदमी है, हम कहते हैं दोनों के बीच का कौन है, वो कहां है, उसका कोई प्रूफ नहीं, उसका कोई प्रूफ नहीं। तो ये कैसा है, थियरी है, थियरी। थियरी कैसा होता है कि इसकी दूसरी थियरी भी बनती है, इसके ताल्लुक से पूरा लेक्चर हो सकता है। बहुत सारे प्रूफ से बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इस बात को गलत साबित किया है। मतलब मेरे भाई आखिर मैं ये कहूंगा कि एक इंसान दुनिया में जिंदगी गुजार रहा है, हकीकत उसकी आंखों के सामने हर जगह है, तूफान आ रहा था खबर मिली उसमें थी, बारिश बरसती उसमें निशानी है, सूरज कैसे निकलता है, कैसे सूरज की रोशनी मिलती है, कैसे हमारे पौधे उगते हैं, कैसे हमारे लिए जानवर खाने पीने का इंतजाम किया था, कैसे हम सांस लेते हैं, कैसे हमारा जिस्म है, ये जिस्म में ऐसी लाखों चीजें हैं जो अगर गड़बड़ हो जाए ना मर जाएंगे, नहीं हो रही है गड़बड़, कोई है जो रुका हुआ जिसकी वजह से हम मर नहीं रहे, लेकिन एक दिन आएगा जब वो लाखों में से कोई एक चीज गड़बड़ हो जाएगी और हम मर जाएंगे, उसकी मर्जी से जिंदा है, उसकी मर्जी से मरेंगे। ये जमीन पर लाखों चीजें हैं जो गड़बड़ हो सकती है, वो लाखों में से कोई चीज कयामत के दिन होने वाली कुछ चीजें जिसकी वजह से पूरी जिंदगी दुनिया खत्म होगी, और ये पूरे कायनात में लाखों चीजें हैं जो गड़बड़ हो सकती है, और वो लाखों में से अल्लाह ने रोका हुआ है सब के सब चीजों को, लेकिन कयामत के दिन ये पूरी दुनिया में खत्म हो जाएगा। अब मेरे भाइयों एक इंसान की जिम्मेदारी है कि वो अकेले क्यों जिंदगी गुजार रहा है, आपका गम आपकी खुशी आप अकेले क्यों हो, क्यों ना आप अपने साथ साथ ले लो अपने मालिक का, क्योंकि जो लोग अल्लाह के ऊपर ईमान नहीं रखते हैं ना वो लोग ऐसे हालात में बहुत जल्दी टूट जाते हैं, बहुत जल्दी टूट जाते हैं। कौन लोग, जिनके पास अल्लाह पर ईमान नहीं है ना, जब जिंदगी की थोड़ी सी उतार चढ़ाव आ गया टूट जाता है, लेकिन जिनके पास अल्लाह है उनको भरोसा अल्लाह पर, अल्लाह है मेरे साथ, जो हो रहा है उसकी मर्जी से हो रहा है, कुछ मुझे टेंशन नहीं, मैं उसकी मर्जी से राजी हूं, ये इम्तिहान है मेरा, फाइनल रिजल्ट आगे कितनी उम्मीद है हमारे पास। लेकिन मान लो कि कोई शख्स के पास अल्लाह पे ईमान नहीं है, उसके साथ कुछ बुरा हो जाए, एक्सीडेंट हो जाए, तो उसका तो बहुत बुरा होगा ना, और बुरा वो खुद कर रहा है। लेकिन जिसके पास ईमान है उसको पता है कि आज मेरे किसी का इंतकाल हुआ, कल मैं नेक काम करूं, हम लोग नेक काम करके मरे तो जन्नत में फिर से नेक लोग साथ में होंगे, कोई अकेले नहीं। उनके लिए क्या है, मर गए खत्म हो गए, हमारे लिए मरने के बाद एग्जाम खत्म हुआ, तुम्हारा रिजल्ट। अगर मोमिन हो ईमान के साथ जिंदगी गुजारे तो अभी तुम्हारे लिए आराम का वक्त शुरू हो रहा है। हाँ मेरे भाई आप सबको मैं दावत देता हूँ, अल्लाह से दूर जिंदगी गुजारो, अल्लाह से दूर जिंदगी मत गुजारो, उसी के पास जाना है, आसमान जमीन का वही मालिक है, उसकी निशानियां हर तरफ है। यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम जो दरिया को फाड़ के आपको बता रहे हैं, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों को वो मौजदा दिया गया जो जिंदा मिरेकल है, कुरान। कुरान में ऐसी कई सारी निशानियां, उनमें से एक मिसाल आ जाइए जो मैंने बिग बैंग की मिसाल दी, ऐसी कई मिसालें हैं जो साइंस को अब पता चला कुरान में 1400 साल पहले से। मेरे भाइयों की वो दीन है जो परफेक्ट दीन है, इसमें कोई कमी नहीं, इसमें हमारे भले का रास्ता दिखाया गया है, हमारा ही फायदा है। तो दावत है आपके लिए, दूर जिंदगी मत गुजारो, खुद भी मत गुजारो, बीवी बच्चों को भी दावत दो, खुद भी इस पे जम के रहो ईमान के साथ थोड़े दब के, और बीवी बच्चों को भी उभारो, क्योंकि इनाम या सजा दोनों हकीकी है, दोनों होने ही होने वाले हैं। तो ये दावत है, मैंने कहा था मैं लास्ट में आपको वजह बताने वाला हूँ कि इतनी क्लियर बात होने के बावजूद फिर वो लोग क्यों नहीं ईमान लाते, क्यों नहीं मानते, उसकी बुनियादी वजह सभी, उसकी वजह ये है कि अगर ईमान लाएंगे तो पाबंदी आएगी, और अगर कहेंगे आई डोंट बिलीव इन गॉड तो कुछ भी कर सकते ना, आजादी है, उनके लिए तो कोई पाबंदी नहीं है। और यहाँ पे ईमान के साथ पाबंदी है, मैं किसी का हक लिया तो मुझे डरना है कि मुझे वापस देना पड़ेगा, लेकिन ईमान नहीं तो ले लिया, कुछ नहीं होने वाला, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, कितना ले लूट सकते हो लूट लो, जितनों का हक ले सकते हो ले लो। तो कई लोग हैं जो जिंदगी में बस अपनी लज्जतों को पूरा करना चाहते हैं, इंजॉयमेंट उनका मकसद है, थोड़े वक्त के लिए इंजॉय करते हैं लेकिन बाद में बहुत ज्यादा पछतावा है। तो ये एक बुनियादी वजह है कि क्लियर होने के बावजूद बहुत से लोग समझ नहीं पाते, लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, याद रखना, नहीं तौर पर बात कही गई, अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको अपने गुनाह का बगनी तौफीक दे, अल्लाह हमें नेकी पर इस्तेकामत के साथ जम जाने की तौफीक दे, अल्लाह हमें तेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफीक दे, उनकी इत्तबा पैरवी करने की तौफीक दे, अल्लाह हमें अपने गुनाह से सच्ची और पक्की तौबा करने की तौफीक दे, अल्लाह हमें जो परेशान हाल है अल्लाह की परेशानी को दूर कर दे, हमारे मुसलमान भाई दुनिया में जहाँ भी परेशानी में अल्लाह की दूर कर दे तकलीफ, अकूल कौल हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइर मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन वस्तग़फिरुहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम।